Welcome to students. This lecture is based on phylum Platyhelminthes. We know very well now about phylum Porifera, phylum Nidaria, and phylum Ctenophora. Now this particular phylum includes flatworms. As we know that there may be different forms like roundworm, ringworm, acorn worm, okay? But these are dorso-ventrally flat, just like leaf. That's how they are said to be flatworms. There are about 20,000 known species of flatworms, and those are mostly endoparasitic, but some are free living like Planaria. Okay, so just their habitat is concerned, we can say their occurrence, they are flat, we can say dorsiventrally flat. And their body appear leaf-like, hence called flatworms. That's how they are commonly called flatworms. And the most common examples include Tinea, we can say tapeworm, Tinea solia, or simply Tinea, you can say that is the tapeworm causing teniasis to human. Teniasis, okay? That is a disease by these worms to humans. And these are mostly spread by pigs to human. Tinea solium. Similarly, we have Fasciola hepatica. Fasciola hepatica, commonly called as liver fluke worm. Liver fluke worm, okay? And the most common familiar member to us, that is the Planaria, having superpower of regeneration. We know Planaria by its super regenerative ability. So these are the common members of phylum Platyhelminthes, right? They are flatworms and they may be endoparasitic. Most of the members are endoparasitic. They dwell in the body of their host, but some are free living as well. They may be free living like Planaria, do not invade any host. So these members, free living members, do not invade any host, but they are freely found in world bodies, okay? And they have some sort of little bit different characteristics to those which are endoparasitic. So ye jo worms hote hai, ye bahut sare to kisi host ke body mein hi rehte hain, theek hai? बट कुछ मेंबर्स जो है फ्री लिविंग हैं, वो किसी भी होस्ट को अटैक या इन्फेक्ट नहीं करते हैं, ओके? सो एंडोपैरासाइटिक एज वेल एज फ्री लिविंग, दैट्स हाउ वी रोट द कैरेक्टरिस्टिक. अब हम इसके मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स को समझते हैं वन बाय वन, ओके? सो जस्ट हैव अ लुक एट द इम्पॉर्टेंट जनरल बॉडी कैरेक्टर्स. दीज वर्म्स आर ट्रिप्लोब्लास्टिक, मीन्स they show three distinct germ layers, endoderm, ectoderm, as well as mesoderm right now. So these worms are triploblastic worms. इसका मीनिंग हमने ऑलरेडी समझ लिया है. जिन वर्म्स में अर्लियर स्टेजेस में एम्ब्रियोनिक कंडीशंस में थ्री डिफरेंट लेयर्स प्रोड्यूस होते हैं, और वो होते हैं इक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म, जिससे उनका पूरा बॉडी डिजाइन और कंस्ट्रक्ट होता है, दैट्स हाउ दे आर सेड टू बी ट्रिप्लोब्लास्टिक, राइट? दीज वर्म्स आर बायलैटरली सिमेट्रिक, बायलैटरली सिमेट्रिक वर्म्स. दीज वर्म्स आर बायलैटरली सिमेट्रिकल, मीन्स देयर बॉडी कैन बी कट इंटू टू डिफरेंट हाफ्स, और वी कैन से इक्वल हाफ्स थ्रू Only one plane along the center, ठीक है? उनके बॉडी के आप दो पार्ट कर दो, पार्ट तो दो अलग है लेकिन एक जैसे है, ठीक है? इसीलिए इनको कहा गया है bilaterally symmetrical like humans. We are bilaterally symmetrical similar to these worms. These worms shows organ level of organization. Organ level of organization. If you see their body internally, then as we know in Porifera, there are only cells.
in Nidaria there are tissues, but right here there are formation of certain organs in the body of these worms. That's how organization point of view, these worms are little bit modern to earlier animals we studied. Okay, so aap keh sakte ho isme hai organ level of organization, very important characteristics this one. Then next feature about their body plan. बॉडी प्लान जो होता है इनका ब्लाइंड सैक कहलाता है. ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान दे शो. सो इन पैरासाइटिक मेंबर्स देर इज एब्सेंस ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम, बट इन फ्री लिविंग फॉर्म्स देर इज इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम विथ ओनली माउथ एज अ सिंगल एपर्चर इन द बॉडी. They do not bear anus in the body. That's how we can simply say their digestive system or tract is incomplete, and that's how their body plan is blind sack. Okay, their body plan is blind sack with single opening in the body. Parasitic forms completely lack digestive system. If present in certain members, then it is incomplete, of course. That's how it is blind sack body plan. Very important feature, right? So these animals called flatworms are endoparasitic mostly. They invade certain host, okay, and show some striking features like this particular. They shows presence of protective cuticle on their body. Protective cuticle on their body. देखा आपने कितना प्रोमिनेंट कैरेक्टर उन्हें मिला है. ये एक प्रोटेक्शन है अगेंस्ट एंजाइम्स एसिड्स ऑफ द बॉडी ऑफ होस्ट. ओके, तो जिस तरह अमीबा पे सिस्ट प्रोड्यूस हो जाता है, ठीक है, ड्यूरिंग एडवर्स कंडीशन फॉर द सेक ऑफ प्रोटेक्शन, सिमिलरली कुछ वर्म्स जैसे कि फ्लैट वर्म्स अपने बॉडी के ऊपर एक क्यूटिकल बना लेते हैं प्रोटेक्टिव, जिससे कि उनका प्रोटेक्शन होता है अगेंस्ट एसिड्स एंजाइम्स एंड मेनी अदर फॉरेन हार्मफुल कंपोनेंट्स. ओके, फ्रॉम द बॉडी ऑफ देयर होस्ट. तो ये खुद को बचाने के लिए इनके पास क्या है, सुपर प्रोटेक्शन, दैट इज कॉल्ड क्यूटिकल. एक्स्ट्रॉर्डनरी होता है ये क्यूटिकल प्रोटेक्शन. देखिए हमने जो लिखा है उसको रिवाइज करेंगे. ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं एनिमल्स, बायलैटरली सिमेट्रिकल होते हैं, इनमें ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलेगा, और इनका एक ही सिंगल ओपनिंग है, इसीलिए ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान उनका होता है, और उनके बॉडी के ऊपर प्रोटेक्टिव क्यूटिकल होता है. अगर मेंबर्स फ्री लिविंग हैं तो उनमें सीलिया देखने को मिलते हैं, ठीक है, ये भी कैरेक्टर काफी इंपॉर्टेंट है. प्रेजेंस ऑफ सीलिया इन फ्री लिविंग फॉर्म्स. सो इन केस ऑफ फ्री लिविंग मेंबर्स देयर आर सीलिया एंड प्रोटेक्टिव क्यूटिकल इन एंडोपैरासाइटिक मेंबर्स. सिमिलरली अनदर इंपॉर्टेंट फीचर ऑफ दिस वर्म्स, presence of hooks. They show prominent hooks to attach themselves to the body of their host. इस तरह के hook like structures उनमें develop हो चुके हैं. Okay, presence of hooks for attachment to their host. And similarly they show presence of different types of suckers for absorption of nutrients from the body of their host. तो आप देख सकते हो कि वो अपना न्यूट्रिशन अपने होस्ट से लेते हैं एज बिंग पैरासाइट. ओके, और इसके लिए उनके पास है डिफरेंट टाइप के सकर्स. देयर माउथ इज एक्चुअली अ सकर, राइट? सो दैट इज सेड टू बी ओरल सकर. सर्टन अदर सकर्स आर ऑल्सो फाउंड इन दोज बॉडीज, लाइक वेंट्रल सकर, लेटरल सकर. ऐसे अलग अलग टाइप के सकर्स डिफरेंट वर्म्स में आपको मिलेंगे, बट ये सकर्स न्यूट्रिशन एब्जॉर्प्शन के लिए डिज़ाइन किए गए हैं. ओके, और ये हुक्स जो है वो अटैचमेंट के लिए होते हैं. सिमिलरली इन दीज वर्म्स देर इज एब्सेंस ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम, ठीक है, डाइजेस्टिव सिस्टम तो होता नहीं है. और फिर वो फीड कैसे करते हैं, एंड दे फीड ऑन प्री डाइजेस्टेड फूड मटीरियल. फ्रॉम देयर होस्ट, तो अपने होस्ट से वो क्या करते हैं,
डाइजेस्टेड मटेरियल ही एब्जॉर्ब करते हैं. सो नो नीड टू डाइजेस्ट इट फर्दर. ठीक है, उन्होंने ऑलरेडी डाइजेस्टेड फूड एब्जॉर्ब किया है, इसलिए उन्हें फिर से उसका डाइजेशन करना भी नहीं है. इसलिए पैरासिटिक फॉर्म में डाइजेस्टिव सिस्टम पूरी तरह लैक होती है. ओके, देन अनदर फीचर ऑफ दिस वर्म इज एब्सेंस ऑफ लोकोमोटरी ऑर्गन्स इन द बॉडी. एब्सेंस ऑफ लोकोमोटरी ऑर्गन्स, so that is another striking feature of these worms. So parasitic members do not develop any locomotory organ in the body. They completely lack locomotory organs. Okay, so they cannot move actually after maturity. Absence of locomotory organs. Similarly, absence of sensory organs in parasitic form. Sensory organs bhi isme puri tarah missing hote hain. Theek hai na, jaise ki हमारे पास जो होते हैं सेंसरी ऑर्गन्स बहुत ही डेवलप्ड और मॉडर्न फॉर्म में हैं. ठीक है, आईज, नोज, ईयर, टंग, ओके, स्किन. तो ऐसा सेंसरी स्ट्रक्चर्स इन्हें नहीं मिला है. ठीक है ना, पैरासिटिक फॉर्म में सेंसेशन का कोई नीड है भी नहीं. दैट्स हाउ दे कम्प्लीटली लैक देयर सेंसरी ऑर्गन्स. दे डू नॉट बियर सेंसरी ऑर्गन्स इन पैरासिटिक फॉर्म. बट इन फ्री लिविंग मेंबर्स लाइक प्लानेरिया देर में भी आई स्पॉट्स उधर वो हो सकते हैं. ठीक है, बट इन मेंबर्स में, पैरासिटिक मेंबर्स में सेंसरी ऑर्गन्स नहीं होंगे. राइट, सिमिलरली एब्सेंस ऑफ, आप देख सकते हो यहाँ पे कि इन मेंबर्स में जो प्रोमिनेंट नर्वस सिस्टम हम जैसा होता है, ठीक है, उस तरह का नर्वस सिस्टम नहीं मिलेगा. तो आप लिख सकते हो एब्सेंस ऑफ वेल डेवलप्ड नर्वस सिस्टम. नर्वस सिस्टम वेल डेवलप नहीं है और वो मिलता है किस फॉर्म में, एंड फाउंड इन द फॉर्म ऑफ नर्व नेट एंड नर्व कॉर्ड. फाउंड इन द फॉर्म ऑफ, देखिए किस फॉर्म में मिल रहा है, नर्व नेट. इनका एक नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर है न्यूरॉन्स का, जिसको नर्व नेट कहा जाएगा, और साथ में रहेगा नर्व कॉर्ड. ठीक है, यहाँ पे साथ में क्या मिलेगा, नर्व कॉर्ड, नॉट नोटोकॉर्ड. दीज आर इनवर्टिब्रेट मेंबर्स. ठीक है ना, इसलिए आपने इसको कहना है नर्व कॉर्ड. ठीक है, इसमें नर्व कॉर्ड है, इसमें नर्व नेट है न्यूरॉन से बना हुआ. तो नर्वस सिस्टम जो है ये प्रिमिटिव फॉर्म में है, ऐसा आप समझ सकते हो. ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन बट यहाँ पे होता है. इन मेंबर्स में इनकी स्पेशलिटी है प्रेजेंस ऑफ फ्लेम सेल्स और प्रोटोनेफ्रिडिया. क्वाड इस तरह सिंपल लिखिए. हाँ, फ्लेम सेल्स या प्रोटोनेफ्रिडिया ये आपको कहाँ मिलेंगे? फ्लेम सेल्स या प्रोटोनेफ्रिडिया ये प्लेडीहेलमिंथ्स वर्म्स का बहुत ही स्ट्राइकिंग फीचर होता है. ओके, सो एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए आपने याद रखना है, फ्लेम सेल्स आर फाउंड इन प्लेडीहेलमिंथ्स प्लेटफॉर्म्स. ओके, एग्जाम्पल टेपवर्म, राइट. तो ये जो फ्लेम सेल्स हैं इसका शेप बिल्कुल फ्लेम जैसा है, इसीलिए इसको इस तरह का नाम मिला है. राइट, जस्ट लाइक अ फ्लेम, राइट, लाइक दिस. तो यहाँ पे प्रोमिनेंट न्यूक्लियस होगा, सारे सेल मेंबर्स होंगे प्रोमिनेंट जो रहते हैं टिपिकल सेल में. सो दीज फ्लेम सेल्स आर गोइंग टू हेल्प इन एक्सक्रीशन. ओके, तो ये एक्सक्रीटरी सेल्स माने गए हैं, ये आप समझ सकते हो, या फिर होते हैं प्रोटोनेफ्रिडिया. सो दीज वर्म्स, फ्लैट वर्म्स, may respire anaerobically. Generally, they respire by their body surface. Respiration occurs by body surface. Inka respiration body surface se hota hai by the process of diffusion. But in case of parasitic form, we can say may respire anaerobically. देखिए कितना striking feature इन्होंने develop कर लिया है, ये anaerobic respiration भी कर पाते हैं. ठीक है ना, क्योंकि host के body में oxygen उन्हें नहीं मिलेगा. right, ये जिस जगह पर है वहाँ पर oxygen का deficiency होगा या नहीं होगा completely. that's how they can respire anaerobically. ठीक है ना, बहुत ही striking feature आप याद रख सकते हो इन animals का anaerobic respiration. Now about their other systems in the body.
तो बाकी जो सिस्टम्स है, सर्कुलेशन कह लो आप, ठीक है, और उसी के साथ साथ सर्कुलेशन से एसोसिएटेड जो सिस्टम होते हैं वो इतने डेवलप्स इसमें नहीं हुए हैं, ओके। बट यहाँ पे आपको मिलेगा वेल डेवलप्ड रिप्रोडक्टिव सिस्टम, वेल डेवलप्ड रिप्रोडक्टिव सिस्टम इज फाउंड इन दिस वर्म। तो ये जो वर्म होते हैं ये होते हैं बाइसेक्सुअल। इसके लिए आप टर्म याद रख सकते हो हर्मेफ्रोडाइट। दीज वर्म्स आर हर्मेफ्रोडाइट, एक्चुअली दीज वर्म्स आर बाइसेक्सुअल वर्म्स, ठीक है ना। और इन वर्म्स की स्पेशलिटी है इसमें सेल्फ फर्टिलाइजेशन होगा, राइट। जो फर्टिलाइजेशन होगा उसको आप इंटरनल कहोगे एज इट ऑकर इन द बॉडी ऑफ दीज एनिमल। सो फर्टिलाइजेशन इज ऑफकोर्स इंटरनल, इट इज सेड टू बी सेल्फ फर्टिलाइजेशन। दे आर बाइसेक्सुअल, मेल और फीमेल एक ही वर्म में सब कुछ दोनों सिस्टम प्रेजेंट है। और आप याद रख सकते हो यहाँ पे डेवलपमेंट जो होता है इन वर्म्स का वो होता है इनडायरेक्ट थ्रू लार्वल स्टेजेस। तो इसमें आपको लार्वल स्टेजेस भी दिखाई देंगे, दैट्स हाउ डेवलपमेंट इज सेड टू बी इनडायरेक्ट। अगर लार्वल स्टेज ना हो तो डेवलपमेंट डायरेक्ट मानी जाएगी, बट यहाँ तो डेवलपमेंट इनडायरेक्ट है क्योंकि यहाँ लार्वल स्टेजेस आपको दिखाई देंगे। और एक फीचर हम यहाँ मेंशन करेंगे, दैट इज द पावर ऑफ रीजनरेशन इन सम मेंबर्स, दैट इज ग्रेट। रीजनरेशन ये भी एक पोटेंशियल इन वर्म्स का होता है, स्पेशली थिंक अबाउट प्लानेरिया हैविंग ग्रेटेस्ट पावर ऑफ रीजनरेशन। उसके अगर हम पेसिस करते हैं या नेचुरली कर हो सकते, आई मीन टू से एक्सीडेंटली सपोज, तो अगर ऐसा कभी होता है कि वर्म ये फ्रेगमेंटाइज हो जाए तो उसका हर फ्रेगमेंट, ब्रोकन सेपरेटेड फ्रेगमेंट इज एबल टू प्रोड्यूस न्यू इंटायर एनिमल बॉडी, राइट। तो आप देखिए इन वर्म्स में एक स्पेशल पोटेंशियल है और वो है पावर ऑफ रीजनरेशन। इफ वी मेक सम पार्ट्स ऑफ द बॉडी ऑफ एनिमल देन ईच एंड एवरी पार्ट रीजनरेट रेस्ट ऑफ द बॉडी, दैट्स एक्स्ट्रॉर्डिनरी पोटेंशियल दीज वर्म्स हैव। तो ये रीजनरेशन की एबिलिटी भी आप इसमें लिख सकते हो। एज अ होल ये जो वर्म आप देख रहे हो प्लैटीहेल्मिस, काफ़ी सिंपल वर्म्स है, ठीक है, लेकिन इसमें एक पोटेंशियल और है, जैसे कि हमने पढ़ा हुआ है सिलोम के बारे में, ठीक है ना। तो आपने एज अ स्पेशल कैरेक्टर ये भी याद रखना है, इन एनिमल्स में किसी भी टाइप का सिलोम आपको नहीं मिलेगा, इसलिए ये ए सिलोमिक वर्म का एक टिपिकल एग्जाम्पल है, ठीक है ना। तो एंट्रेंस के लिए इसमें थ्री इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको याद रखने हैं। सबसे पहले तो ये एनिमल्स जो होते हैं कुछ खास पैरासिटिक एडेप्टेशंस दिखाते हैं, जो सारे आपने अच्छी तरह पढ़ लेने हैं, जो अभी हमने मेंशन किए, ठीक है। और इन वर्म्स में आपको कोई भी सिलोम नहीं मिलेगा, और इन वर्म्स में आपको फ्लेम सेल्स मिलेंगे, ठीक है ना, फ्लेम सेल्स फॉर एक्सक्रीशन, ये इसका स्ट्राइकिंग फीचर है, और इनमें सिलोम नहीं होता है, ठीक। सारे कैरेक्टर्स फटाफट हम समराइज करेंगे। यू हैव टू कॉन्सेंट्रेट फोकस व्हाट आई एम सीइंग राइट हियर अबाउट दिस वर्म्स। तो ये जो 20,000 स्पीशीज हमें मिले हैं फ्लैट वर्म्स के, इनमें बहुत सारे तो इंडो पैरासाइटिक हैं, कुछ फॉर्म्स ही फ्री लिविंग है, ठीक है। और ये पैरासाइटिक फॉर्म अपने आप में कुछ स्पेशल एडेप्टेशंस इन्होंने ला लिए, वो हमें याद रखने हैं स्पेशली। तो ये वर्म होते हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक, इनका बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होता है ऑर्गन लेवल ऑफ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, राइट। इनमें एक ही ओपनिंग है बॉडी में, इसलिए आपने इनको कहना है विद ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान। इनका जो सिमेट्री है वो बायलैटरल है, एज वी कैन मेक टू डिफरेंट, वी कैन मेक टू पार्ट्स विच आर इक्वल आइडेंटिकल, ओके, थ्रू ओनली वन प्लेन अलॉन्ग द सेंटर बाय द बॉडी, राइट। तो ये जो कैरेक्टर्स हुए जनरल कैरेक्टर्स हो गए, अब इनके कुछ स्पेशल कैरेक्टर आपने याद रखने हैं, जैसे कि इनमें सिलोम नहीं है, ठीक है, एसिलोमिक वॉर्म से पूरी तरह, लेकिन इनके जो स्ट्राइकिंग फीचर्स है वो है एडेप्टेशंस अबाउट पैरासिटिज्म। तो जैसे कि इनके पास क्यूटिकल है प्रोटेक्टिव, इनके पास हुक्स है, सकर्स है, ओके, इनके पास एनएरोबिक रेस्पिरेशन का भी पोटेंशियल है, दे कैन रेस्पायर एनएरोबिकली, नॉर्मली दे रेस्पायर बाय देयर बॉडी सरफेस थ्रू डिफ्यूजन प्रोसेस, ओके। बट इनमें कोई भी सेंस ऑर्गन नहीं है, जैसे कि हम सब में है, ओके, क्योंकि इनके पास उसका नीड नहीं है, ठीक है ना। तो इनके पास ना लोकोमोटरी ऑर्गन्स है और ना ही सेंसरी ऑर्गन्स है, बट इनके पास एक खास प्रोटेक्टिव क्यूटिकल, राइट, ये आपने याद रखना है। और इनके बॉडी के अंदर आप देख सकते हो डाइजेस्टिव सिस्टम पूरी तरह
लैकिंग या फिर है भी तो बहुत ही इमेच्योर्ड अनडेवलप्ड है ओके और एक ही ओपनिंग से उनका सारा मैकेनिज्म प्रोसीड होता है। कुछ खास एग्जांपल्स भी आपको याद रखने हैं और यहाँ रेयर रिप्रोडक्शन के बारे में भी हमने एक इम्पॉर्टेंट चीज़ आपको बताई है कि ये सारे के सारे मेम्बर्स हर्माफ्रोडाइट्स हैं, बायोसेक्सुअल है, इनमें रिजनरेशन का भी पावर है, वैसे ही इनका फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है राइट और सेल्फ फर्टिलाइजेशन कहलाता है, वेरी इंपॉर्टेंट। एंड मेजर एग्जाम्पल्स जो है टीनिया, ठीक है, जिसको आप टेप फॉर्म कहते हो, उसी तरह आप ले सकते हो प्लानेरिया राइट, या फिर लीवर फ्लूक जिसको शिप लीवर फ्लूक भी कॉमनली कहा जाता है ओके। तो बहुत ही सिंपल फाइलम है बट इसके जो कैरेक्टर्स है वो काफ़ी टिपिकल है ओके। अगर आप अच्छी तरह इसको पढ़ लोगे तो ये पूरा आपको रिमाइंड रहेगा ओके। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग।